बिल्ली रोज़ सुबह सुबह जल्दी उठती है। जल्दी उठने के बाद बिल्ली गाय का दूध निकालती है और दूध को गर्म करती है। दूध को गर्म करने के बाद दूध से दही बनाती है और दही से घी बनाने की प्रक्रिया करती है। बिल्ली का दूध बच जाने के कारण बिल्ली हमेशा दूध को चूहे को पिलाती है, जिसके कारण चूहा बिल्ली के बहुत अच्छे दोस्त बन जाते हैं। बिल्ली ऐसा हमेशा करती है और बिल्ली आपसे नाराज़ है क्योंकि बिल्ली को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है। ऐसी वीडियो देखने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब करें।